हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। शुक्र है अच्छे होंगे। चलिए, हमारे पास एक मोटर आया है। चलिए खोलते हैं इसको। दोस्तों, हमने इसमें पानी डाला है। इसमें सारा जगह से लीकेज हो रहा है। चलिए अब हम खोलते हैं। दोस्तों, ये मोटर एक मिस्त्री के पास ले गया था कस्टमर, इसको बना के दिया था, फिर भी पानी नहीं उठा रहा है। चलिए खोलते हैं। हमारे पास आज लेकर आया है। दोस्तों, इसमें 3 एम्पेलर होता है। तीनों सेट जो है बूश के जरिए लगता है। हर एम्पेलर के बीच में बूश लगता है। चलिए अब हम खोलते हैं। दोस्तों, वीडियो लंबा हो जाएगा। चलिए हम वीडियो को स्पीड बढ़ाते हैं। चलिए दोस्तों, खोलते हैं हम। चलिए, एक सेट हमारा निकल गया। चलिए, हमारा दूसरा सेट निकल गया। इसमें 2 एम्पेलर होता है, एक अंदर एक बाहर। चलिए अब हम तीसरा सेट निकालते हैं। दोस्तों, इस मोटर में बहुत सारा फिटिंग अल्टर किया हुआ है। चलिए अब थोड़ा सा ठोकेंगे हम। चलिए, हमारा तीसरा सेट निकल गया है। दोस्तों, इसमें देखिए पैकिंग भी कटा हुआ है। तीनों सेट में पैकिंग लगाएंगे नया हम। उसके बाद दिखलाएंगे, अगले वीडियो में हम दिखलाएंगे आपको। दोस्तों, सारी फिटिंग अल्टर किए हुआ है, इसीलिए पानी नहीं उठा रहा है। चलिए अगले वीडियो में हम बताएंगे आपको।